नेता का बयान है इस पे, बीजेपी वॉशिंग मशीन है, जो जाता है धुल के साफ होके आ जाता है। यस, ये तो बात 100% है। ये तो नहीं, ये नेता ही नहीं, एक आम जनता हमारे जैसा व्यक्ति बोलता है। क्योंकि आप कहीं का भी उठा के देखिए, जितना क्रॉप व्यक्ति अगर जाता है उसमें, तो वॉशिंग मशीन का नाम कोई खराब नहीं है, वो अच्छा है कि गंदा चीज को ही धोता है। लेकिन ये इतना गंदा को धोते हैं कि उसके कल्पना नहीं किया सकता। इन्हीं के द्वारा मुंह से कहा जाता है कि ये क्रॉप है। लेकिन इनके पास जैसे जाता है, उसमें कौन सा ऐसा गुण आ जाता है कि लगता है कि जैसे उसमें फूल माला या क्या कहे। बात